हेलो दोस्तों, अगर आप भी राजस्थान में रहते हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। एक एक करके राजस्थान के सभी 33 जिलों की मौसम की जानकारी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप राजस्थान में कहीं पर भी रहते हैं ना तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। वही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों हमें नीचे कमेंट करके बताइए कि आप राजस्थान के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों अभी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक राजस्थान के शेखावटी इलाकों में मौसम ने जो है पूरी तरह से रंग बदला और राजस्थान के लगभग सभी जिलों में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान जो है पूरे राजस्थान में कड़ाके की ठंड जो है चपेट में आया हुआ है पूरा राजस्थान। खास करके शेखावटी इलाकों में तो ठंड ने रिकॉर्ड तोड़ दिया। और शेखावटी इलाकों की बात करें तो यहाँ न्यूनतम तापमान में गिरावट काफी ज्यादा दर्ज की जा रही है। वहीं राज्य के उत्तरी हिस्सों में सर्दी का सितम बहुत ही ज्यादा जारी है और बर्फबारी के बीच मौसम का असर राजस्थान में देखने को मिल रहा है। और राजस्थान के विभिन्न जगहों पर लगातार तापमान उतार चढ़ाव का दौर जारी रहने के साथ ही आज घना कोहरा छाया रहा। आज दोस्ता, भरतपुर, अलवर, सवाई माधोपुर, जयपुर, सीकर, माउंट आबू, भीलवाड़ा, श्रीगंगानगर सहित अन्य जगहों पर कोहरा छाया रहा। वहीं गलन भरी शीतलहर के बीच सर्दी से जनजीवन अस्त व्यस्त रहा और कोहरे के चलते हाईवे पर भी वाहनों की रफ्तार धीमी रही। और दोस्तों सर्दी के चलते लोगों ने अलाव का सहारा लिया। दोस्तों आपके यहाँ पर कितनी ठंड पड़ रही है कमेंट करके जरूर बताना। वही दोस्तों मैं आपको बता दूं, जयपुर में आज सुबह तापमान 12 डिग्री के करीब दर्ज किया गया। वही रात के तापमान में भारी से भारी सबसे ठंडा माउंट आबू, फतेहपुर, पिलानी, चूरू, फलोदी, श्रीगंगानगर, एरा रोड और जोबनेर की बात करें तो कई जगहों पर तापमान 7.9 जो है रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग की माने तो दोस्तों राजस्थान में शीतलहर काफी ज्यादा चलने वाली है। हालांकि थोड़ी बहुत बारिश की संभावना है और कई जगहों पर बारिश की संभावना नहीं है। और आज जो है जयपुर, भरतपुर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर व सीकर सहित अन्य जगहों पर शीतलहर और घना कोहरा काफी ज्यादा छाया रहने का अनुमान है और अलर्ट भी जारी किया गया है। और जयपुर सूबे में जो है जगहों पर कई जगहों पर कोहरा काफी ज्यादा छाया रहा। वही शीतलहर से ठंड का असर भी बढ़ गया। इसी दौरान बीच बीच में हल्की धूप निकली और मानसरोवर रोड, टोंक, जगतपुरा, सांगानेर, वैशाली नगर, आगरा रोड सहित अन्य जगहों पर कोहरा काफी ज्यादा छाया रहा और रफ्तार भी धीमी रही। और शेखावटी अंचल में भी जो है काफी ज्यादा बादल छाए रहने और तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई। न्यूनतम तापमान 7.4 करीब दर्ज किया गया। वही राजस्थान में दोस्तों जो है कई जगहों पर भारी से भारी अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिल सकता है। दोस्तों आप कहां पर रहते कमेंट करके जरूर बताना। और भारतीय मौसम विभाग की माने तो राजस्थान में शीतलहर की चेतावनी अगले 3 दिनों तक जारी रहने वाली है और बताया जा रहा है कि 3 दिन के बाद जो है थोड़ा मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन दोस्तों तब तक भारी से भारी जो है शीतलहर यानी ठंड का असर हमें काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। और राजस्थान के उत्तरी जिलों में शीतलहर जारी रहने की संभावना दिखाई दे रही है अगले 4 से 5 दिनों के दौरान। और हवा का रुख भी बदलेगा जिससे तापमान में हल्की वृद्धि हो जाएगी और शीतलहर से कुछ राहत मिल सकती है। और मौसम विभाग की मिली रिपोर्ट के मुताबिक चूरू, श्रीगंगानगर, भरतपुर, अलवर जैसे उत्तरी जिलों और बाड़मेर तथा बीकानेर जैसे पश्चिमी जिलों को छोड़कर ज्यादातर हिस्सों में तापमान सामान्य के आसपास रहेगा। और पश्चिम विक्षोभ उत्तर भारत के पर्वतीय राज्यों पर अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देगा। और बताया जा रहा है कि दोस्तों राजस्थान में अनेक हिस्सों में रात के तापमान में भारी गिरावट आई है। बीती रात दोस्तों जो है पिलानी में 1.4 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान दर्ज किया जा रहा। और मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक इसी तरह चूरू में भी न्यूनतम तापमान 1.9 डिग्री सेल्सियस रहा। वही श्रीगंगानगर में 2.5 और जैसलमेर में 6.1 और बीकानेर में 6.3 और अलवर में 7.4 डिग्री सेल्सियस रहा। और राज्य के अनेक हिस्सों में काफी ज्यादा घना कोहरा दिखाई दिया। और अगले 2 से 3 दिनों के दौरान राजस्थान में काफी ज्यादा जगहों पर भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। राजस्थान में बीकानेर, श्रीगंगानगर, जैसलमेर, अजमेर अनेक जगहों पर घना कोहरा छाया रहा। और मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक राजस्थान राज्य में जो है ज्यादातर भागों में पूर्वा हवाएं चलेगी और काफी ज्यादा नमी बढ़ गई। और इन परिस्थितियों में आगामी दिनों में जयपुर, भरतपुर तथा बीकानेर संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर घना कोहरा छाए रहने की संभावना। और वही राज्य के अधिकतर इलाकों में रात के तापमान में मामूली वृद्धि दर्ज की जा रही है। और दोस्तों राजस्थान में काफी ज्यादा जगहों पर तापमान में बदलाव देखने को मिल रहा है। राजस्थान के ऊपर वायुमंडल के निचले स्तर पर परिसंचरण तंत्र बनने से राजस्थान के ज्यादातर भागों में पूर्वी हवाओं की गतियों के साथ नमी की मात्रा में बढ़ोतरी हुई है। हालांकि बारिश की संभावना तो जो है कई जगहों पर नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं राजस्थान में मौसम काफी ज्यादा अचानक बदलाव में आया है। जयपुर में भी दिन में काफी ज्यादा कोहरा छाया रहा। और दोस्तों जो है 3 दिन तक जो है जयपुर, भरतपुर और बीकानेर संभाग में घना कोहरा छाए रहने की संभावना बहुत ही ज्यादा रहेगी। राजस्थान के विभिन्न शहरों के न्यूनतम तापमान की बात करें तो अजमेर में 11.1, जयपुर में 11.6, कोटा में 11.3, डबोक में 10.0, बाड़मेर में 12.3, जैसलमेर में जो है काफी ज्यादा लगभग 6 के करीब भी जो है तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा। और जोधपुर में 13.2, बीकानेर में 6.3, चूरू में 1 के करीब तापमान चला गया, श्रीगंगानगर में 2.5, अलवर में 7.4, पिलानी में 1.4, सीकर में 7.5, चित्तौड़गढ़ में 10.4 और फलोदी में 9.5 तापमान रिकॉर्ड किया गया। और वही दोस्तों आपको बता दूं ज्यादातर जगहों पर जो है आप थोड़ी बहुत जो है सर्दी से राहत मिलने लग गई। लेकिन कई जगहों पर पश्चिम विक्षोभ के चलते राजस्थान में रात का पारा सामान्य से ज्यादा है। और बावजूद इसके दोस्तों जो है राजस्थान वासियों को सर्दी से जरा भी राहत नहीं मिली है और रात से ज्यादा सर्द जो है दिन है। और दोस्तों दिन भर गलन और ठिठुरन है। और माउंट आबू में रात का पारा 0.5 रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत में है और ये धीरे धीरे पूर्वी दिशा में आगे बढ़ रहा है। इसके प्रभाव से बना चक्रवाती हवा का क्षेत्र पंजाब के उत्तरी भागों पर बना हुआ है। और मौसम विभाग ने जयपुर, झुंझुनू, सीकर, श्रीगंगानगर, दौसा, अलवर, भरतपुर, राजसमंद, करौली, धौलपुर में घना कोहरा छाया रहने तथा झुंझुनू, सीकर,
श्रीगंगानगर और दौसा और साथ में अलवर, भरतपुर, राजसमंद, करौली, धौलपुर में घना कोहरा छाया रहा। और दोस्तों झुंझुनू, सीकर, अलवर, श्रीगंगानगर, बीकानेर, पाली, दौसा, हनुमानगढ़, चूरू जिले में अगले 2 से 3 दिनों के दौरान काफी ज्यादा जगहों पर मौसम बदलने के अनुमान जताए जा रहे हैं। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के कारण राजधानी जयपुर समेत कई जगहों पर भारी से भारी ठंड रहने के अनुमान है और बीते कई दिनों से जो है राजस्थान में भारी से भारी ठंड जो है रिकॉर्ड की जा रही है। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो आप कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और मैं आपको बता दोस्तों अगले 2 से 3 दिनों के दौरान पूरे के पूरे राजस्थान में जो है बीकानेर, श्रीगंगानगर, जैसलमेर, अजमेर जिलों में घना कोहरा छाया रहने के अनुमान है। और मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक राजस्थान राज्य के ज्यादातर भागों में पूर्वी हवाएं चलने की नमी बढ़ जाएगी और परिस्थितियों में आगामी 2 दिनों में जयपुर, भरतपुर तथा बीकानेर संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर घना कोहरा छाया रहने के अनुमान है। वही राज्य के अधिकतर इलाकों में रात के तापमान में काफी मामूली वृद्धि होगी और अगले 5 से 6 दिनों के दौरान भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि शीतलहर के चलते राजस्थान में कड़ाके की सर्दी है। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि जयपुर का भी तापमान जो है काफी ज्यादा नीचे गिरने के अनुमान है और गलन भरी सर्दी के साथ शीतलहर चलेगी। और बताया जा रहा है कि दोस्तों इसके अलावा माउंट आबू, सीकर, श्रीगंगानगर, चूरू, पिलानी, फलोदी सबसे ठंडी जगहों में अनुमान किया जा रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बीच बीच में बादलों की आवाजाही भी देखने को मिलेगी। और इधर मौसम विभाग ने सीकर, झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर में आज घना कोहरा छाए रहने और येलो अलर्ट जारी करने के अनुमान है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक बर्फीली हवाओं का रुख हिमपात के कारण रात का तापमान बढ़ने का नाम नहीं ले रहा और अगले सप्ताह तक जो है मौसम में थोड़ी गर्माहट आने के अनुमान है। और मौसम विभाग ने जयपुर केंद्र में बताया गया है कि दोस्तों अरब सागर से आ रही नमी के चलते उत्तरी हवा में थोड़ा बदलाव हुआ है और उत्तर पश्चिमी हवाएं चल रही है, जिसकी वजह से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है और अरब सागर से आ रही नमी के चलते रात के तापमान में मामूली बढ़ोतरी हो गई। और राजस्थान में बीती रात फतेहपुर के बाद चूरू, पिलानी में सबसे ठंडा देखने को मिला। वही दोस्तों फतेहपुर में तापमान जो है 0.7 डिग्री, चूरू का 1.9, श्रीगंगानगर में 2.5 और पिलानी का 1.5, सीकर का 7.5, जैसलमेर में 6.1, बीकानेर में 6.3 डिग्री सेल्सियस ऐसा रिकॉर्ड किया जा रहा है। यानी कि भारी से भारी ठंड का अनुमान काफी ज्यादा बताया जा रहा है। और दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान में सर्दी व कोहरे का असर अभी भी जारी रहेगा। श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, चूरू व झुंझुनू जिलों में आगामी 24 घंटों में शीतलहर चलने व घना कोहरा छाए रहने के काफी ज्यादा जगहों पर अनुमान जताए जा रहे हैं। यानी कि बहुत ही ज्यादा ठंड बढ़ने वाली है। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और राजस्थान में ठंड काफी ज्यादा जारी है और सुबह के कई इलाकों में न्यूनतम तापमान लगातार गिरता जा रहा है। वहीं अगले 3 से 4 दिनों तक न्यूनतम तापमान में गिरावट लगातार जारी रहने की संभावना है। मौसम विभाग ने 12 से ज्यादा जगहों पर शीतलहर चलने के घने कोहरे छाए रहने के अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान में अगले 4 से 5 दिनों के दौरान ठंड का असर देखने को मिलेगा और तेज होगा और अगले 3 से 4 दिनों तक न्यूनतम तापमान में सामान्य से कमी रहने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत में उत्तर पश्चिमी हवाओं के चलते तापमान में 2 से 4 डिग्री की गिरावट आ सकती है। और मौसम विभाग और उत्तर पश्चिमी हवाओं की वजह से राजस्थान के उत्तर पश्चिमी हिस्सों के कई हिस्सों में शीतलहर की चपेट में रहेंगे और 12 से अधिक जगहों पर शीतलहर चलने के और कोहरे छाए रहने के अनुमान है। और सुबह के समय माउंट आबू, श्रीगंगानगर, पिलानी, फलोदी, सीकर, भीलवाड़ा, डबोक, फतेहपुर सहित कई जगहों पर ठंड का असर बढ़ गया है और श्रीगंगानगर में सर्द मौसम अपने दोस्तों चरम पर पहुंच गया है। वहीं अलवर, भरतपुर, झुंझुनू, सीकर, हनुमानगढ़, चूरू, श्रीगंगानगर सहित कई जगहों पर येलो अलर्ट भी जारी किया गया। यानी कि भारी से भारी ठंड का अनुमान बहुत ही ज्यादा रहेगा। तो दोस्तों ये था राजस्थान का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप राजस्थान में कहां पर रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और आपके यहाँ पर कितनी ठंड पड़ रही है वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।